तो आज हम देखने वाले हैं एप्रिलिया RS 457 में कौन सा एग्जॉस्ट बेस्ट साउंड करता है। तो हम लेंगे 3 एग्जॉस्ट, एरो, SC प्रोजेक्ट और एक्रापोविक। इन तीनों एग्जॉस्ट में से सबसे अच्छा साउंड किस एग्जॉस्ट से आता है आइए जानते हैं, मतलब सुनते हैं। तो पहले करते हैं SC प्रोजेक्ट का। SC प्रोजेक्ट का साउंड कैसा लगे कमेंट में जरूर बताएं। अब बारी है एरो एग्जॉस्ट का। एरो की साउंड कैसी लगी कमेंट में जरूर बताएं। और नंबर 1 पर जाने से पहले वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। तो नंबर 1 पर है एक्रापोविक।